दोस्तों ये बच्चा पानी में मछली पकड़ रहा होता है, तभी इसको पानी में खजाना से भरा लाल कपड़ा मिलता है। ये सब देखकर ये बोलता है, अरे छोटा भाई को कुछ मिला है। इधर ये बच्चा जैसे ही लाल कपड़ा को खोलता है तो उसमें सोने से बना बच्चा का मूर्ति होता है, तो ये जल्दी से मूर्ति को बांध लेता है। तभी ये दोनों आकर बोलता है, छोटे भाई क्या मिला तुम्हें? तो ये बोलता है, पहले तो तुम मेरे जायदाद के कारण मुझे मारना चाहते थे, आज मुझे कुछ कीमती चीज मिल गया तो मैं तुम्हारा भाई बन गया। तो ये बोलता, भाई तुम्हें ऐसा क्या कीमती चीज मिला है? तो ये बोलता, कुछ नहीं बचा है, तैरता हुआ आ रहा था। तो ये बोलता है, बच्चा जरा मुझे भी तो दिखाओ। तो ये बोलता है, मैं नहीं दिखाऊंगा, और भाग जाता है। ये सब देखकर ये बोलता है, मुझे लगता है ये मुझे चुना लगा रहा, इसके पास कोई बचा नहीं, कीमती चीज है, चलो इसके पीछे। उसके बाद ये दोनों अपने भाई का पीछा करने लगता है। इधर ये बच्चा सोने का मूर्ति को लेके भाग रहा होता है, तभी ये दोनों छुपके अपने भाई को पकड़ लेता है और लाल कपड़े को जैसे ही खोलता है तो सोने का मूर्ति देखकर ये दोनों खुश हो जाता है और अपने भाई को उठा के पानी में फेंक देता है और सोने का मूर्ति लेके अपने पापा के पास आकर बोलता है, पापा ये देखो सोने का मूर्ति। लेकिन अब छोटे इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन अब जो इसके साथ हुआ उसे देखने से पहले आप मंदिर और मस्जिद में से कहाँ जाओगे? मंदिर में जाने वाले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। ये सब ये दोनों बाप बेटा का चाल होता है, मूर्ति नकली होता है।